जी, हिचकी के लिए टोटका है बड़ा ज़बरदस्त। और ये हिचकी बड़ी नामुराद बीमारी है। अगर किसी को शुरू हो जाए तो लोग अस्पतालों के चक्कर लगाते हैं और परेशान हो जाते हैं, लेकिन उन्हें फ़र्क या उनका इलाज नहीं होता। तो आपने गुलकंद लेनी है 7 तोला और 7 पुदीना लेना है 2 तोला। इन दोनों को मिक्स कर लें, यानी 7 पुदीना को पहले बारीक कर लें और फिर दोनों को मिक्स करके 2 चम्मच खाएं और ऊपर से हल्का नीम गर्म पानी पी लें। इंशाल्लाह खाते ही हिचकी गायब।